सारा अपनी खाला के पुराने घर में रहने के लिए आती है। घर काफी पुराना, खामोश और थोड़ा सुनसान होता है। सारा देखती है कि हर तरफ सन्नाटा है, बहुत गहरा अंधेरा छाया हुआ है और एक अजीब सी खामोशी हर जगह फैली हुई है, जैसे कई सालों से वहां कोई ठीक से रहा ही ना हो। दीवारों पर पुरानी तस्वीरें टंगी होती हैं और हर कोना अजीब सा सन्नाटा लिए होता है। पहले दिन ही सारा नोटिस करती है कि घर की सीढ़ियां बहुत अंधेरी हैं। जब सारा लंबे सफर से थक कर सो रही होती है, तभी अचानक उसे ऐसा महसूस होता है जैसे कोई उसे घूर रहा हो। रात होते ही माहौल और भी डरावना हो जाता है। अचानक सारा को ऊपर से धीरे धीरे किसी के चलने की आवाज सुनाई देती है, जैसे कोई भारी कदमों से सीढ़ियों पर घूम रहा हो। डर के मारे सारा तुरंत अपने कमरे का दरवाजा बंद कर लेती है और चुपचाप कोने में खड़ी हो जाती है। लेकिन वो आवाज रुकती नहीं। अब वो और करीब आने लगती है, जैसे कोई सीढ़ियों से नीचे उतर रहा हो। उसका दिल तेजी से धड़कने लगता है, सांसें रुक सी जाती हैं। तभी अंधेरी सीढ़ियों से एक ठंडी धीमी फुसफुसाहट गूंजती है, नीचे मत आना, मैं नीचे आ चुका हूं। सारा के हाथ कांपने लगते हैं, क्योंकि वो तो पहले से ही नीचे ही खड़ी थी।